हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं थंबनेल से आपने देख ही लिया होगा कि मैं ये कुछ टूल्स लाया था, जैसे कि ये मोबाइल रिपेयरिंग मैट और ये जो है ये लेमिनेशन है जो कि 8 फीट की है, 3 लेयर। ये देखिए, ये 8 फीट की है, 3 लेयर। और ये लोका ग्लू। ये वैसे तो मैंने गफ्फार मार्केट से ख़रीदा है। लिंक इन सब चीज़ों का मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, बाकी आप देख लीजिएगा जो भी आपको परचेज़ करना हो। और ये बाकू की पावर सप्लाई मशीन लेके आया हूँ मैं, इसकी अनबॉक्सिंग अभी हम कर लेते हैं। सॉरी फॉर कैमरा गाइस। जो है कि आपसे करना पड़ेगा। ये इसकी कॉर्ड दी है। ये देखिए पावर सप्लाई मशीन। ये देख लीजिए, इसका डिस्क्रिप्शन में मैं दिखा देता हूँ आपको। ये 2 एम्पियर की है। फोकस कर देता हूँ। ये पता नहीं फोकस क्यों नहीं ले पा रहा। एनीवेज मैं बता देता हूँ, ये 2 एम्प की है। चला के दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, इसके अंदर फर्स्ट वाला पॉइंट जो है वो 1.5 वोल्टेज का है, सेकंड 3.6, देन 4.8, देन 6 वोल्टेज, देन 7.2, लास्ट 15 वोल्टेज है। पता नहीं ये क्यों दिखा रहा है 15.6 वोल्टेज। इसे हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं यहाँ से। बाकी आपने देखा तो होगा इसका फीचर्स। ये करंट के लिए 2 एम्प की मशीन है बाकू की। सेकंड थिंग है मैट मैं लेके आया हूँ। थर्ड ये मैक्स प्रो का ग्लू क्लीनर, कि ग्लू को क्लीन करने का काम आता है। लेमिनेशन जो डिस्प्ले की ग्लू होती है, डिस्प्ले जब हम खोलते हैं या उतारते हैं, डिस्प्ले का टच सेपरेट करते हैं सेपरेटर से, तो उसकी ग्लू को क्लीन करने का काम आता है। और ये नोज़ल लेके आया हूँ। ये मुझे तकरीबन 30 रुपए का मिला है। बाकी सब चीज़ों की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। आप परचेज़ करना चाहते तो परचेज़ कर सकते हैं अमेज़ॉन से।
और ये लोका ग्लू है, ये देखिए। और ये कुछ क्लॉथ्स लेके आया हूँ, माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स। इसके अंदर 160 वाइप्स हैं। और इन्हें साइड कर देता हूँ मैं। और एक ये यूवी लैंप ले गया हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है यूवी लैंप। इसे भी मैं चला के दिखा देता हूँ। जल्दी मैं एक मोबाइल स्टैंड भी लाने वाला हूँ, जिससे, क्योंकि एक हाथ से बनाने में बड़ी दिक्कत होती है। सॉरी फॉर कैमरा गाइस अगेन। एंड हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। ये देखिए, ये है इसके अंदर। ये ग्लू को सुखाने के काम आती है। ये इसके अंदर टाइमर का बटन है, 120 सेकंड का टाइमर का इसका टाइम होता है। टाइमर को, लाइट को ऑफ कर सकते हैं। ये टाइमर ऑन हो गया है। ठीक है गाइस, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए।